गया। हेलो दोस्तों, टाइगर वेल्डिंग में आपका स्वागत। देख लीजिए आज आप लोग वीडियो में दिखाएगा कि फ्री हीटिंग कैसे बना जाता है। ठीक है, जो कॉइल जो आप लोग ज्वाइन मारता हूँ तो कॉइल बन जाता है, जो कैसे बना जाता है तो आप लोग दिखाएगा। ठीक है, तो आप लोग साथ में रहिए और आप लोग मेरे साथ जुड़े रहिए। चलिए देख लीजिए जॉइन, इसको फ्री हीटिंग कैसे बना जाता है। जो फ्री हीटिंग नया आदमी जो लोग काम करता है वो लोग के लिए इस वीडियो को पूरा देखिएगा। ठीक है जी, कैसे बना जाएगा। लीजिए ये जो कॉइल है, ये कॉइल कितना गेज का है? 14 गेज। ठीक है, देख लीजिए दोस्तों, ये फ्री हीटिंग बांध रहा है, कैसे बांधा जाता है आप लोग देख लीजिए।